मित्रों, खांसी के लिए एक और नुस्खा देखें। संतरे में विटामिन सी होता है जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है, सर्दी और फ्लू से बचाता है। लहसुन की एक कली छोटे छोटे टुकड़ों में काटो। लहसुन खांसी के लिए बहुत अच्छा होता है। 10 ग्राम अदरक छीलकर छोटे टुकड़ों में काट लें। अदरक शरीर को सर्दी और फ्लू से लड़ने में भी मदद करता है। अदरक हृदय स्वास्थ्य का समर्थन करता है। इसमें कफ निस्सारक गुण होते हैं। एक चम्मच शहद। शहद गले को आराम पहुंचाता है। इसमें जीवाणुरोधी गुण होते हैं। इसे 2 घंटे के लिए छोड़ दें। एक संतरे का रस निचोड़ लें। ये पेय खांसी को कम करता है। इसका कफ निस्सारक प्रभाव होता है। वायरस से लड़ने में मदद करता है। दोस्तों, याद रखना, मेरे वीडियो केवल सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए हैं। अपने डॉक्टर से परामर्श करना न भूलें। 2 वर्ष से अधिक उम्र के बच्चे प्रतिदिन 2 बड़े चम्मच। बारह वर्ष से अधिक उम्र के किशोर और वयस्क सभी एक बार में पी सकते हैं।